हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का मेरे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, इस स्टैंड पर आप अपने मोबाइल को लगा करके पढ़ सकते हैं। कोई भी काम करते हुए अपने मोबाइल में जो कुछ भी आ रहा है उसके बारे में देख सकते हैं। दोस्तों, ये मोबाइल स्टैंड बहुत ही यूज़फुल है। दोस्तों, ये देखिए, इसका बॉक्स है। इस पर लिखा है मोबाइल स्टैंड VIP, नंबर लिखा है, MRP लिखा है। लेकिन जब भी आप दुकान से लीजिए तो मोल भाव ज़रूर करिएगा। दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल टेक्निकल बंकी को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, और ये बहुत ही देखिए, सामने बॉक्स पे इसका फ़ोटो बना हुआ है। ये बहुत ही काम का स्टैंड है। दोस्तों, इधर देखिए, लिखा है लिबरेटिंग हैंड्स, डू एज वन विशेज। ये बहुत ही अच्छा स्टैंड है। दोस्तों, आइए इसको अब खोला जाएगा। दोस्तों देखिए, सामने से, इधर से देखिए। दोस्तों, इधर भी ये स्टैंड सामने दिया हुआ, इस पर मोबाइल रखी हुई है। इस तरह से आपका स्टैंड ये दिखाई देगा। आइए दोस्तों, अब इसको खोलते हैं। बॉक्स से खोलने पर ये स्टैंड इस तरह का दिखाई देगा। दोस्तों, ये VIP लिखा है। ये दोनों तरफ है। दोस्तों, आप इसको नीचे से चिपका दीजिए और ऊपर अपनी मोबाइल लगा दीजिए, या फिर नीचे किसी जगह चिपका दीजिए और ऊपर अपनी मोबाइल लगा दीजिए। इस तरह से ये बहुत ही यूजफुल है। दोस्तों, किधर से भी आप, नीचे से चाहे ऊपर से, किधर से भी आप लगा दीजिए और इसको जिधर चाहिए सीधे कर लीजिए, तिरछे कर लीजिए, जिधर चाहिए दोस्तों उधर कर सकते हैं। देखिए, मैंने ये मोबाइल लगाया है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से लगाना है इसको, और इस तरह से इसको नीचे चिपका देना है। इधर से ऐसे कर देना है, और इस तरह से ये मोबाइल जिधर चाहिए दोस्तों आप उधर से लगा करके, ये पढ़ने वाले लड़कों के लिए बहुत ही बढ़िया है, और काम करने वाले लोगों के लिए भी, कि अपना कोई काम भी करते रहें और मोबाइल पे अपना कोई भी चीज़ देखते रहें। इस तरह से ये देखिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छा यूजफुल ये स्टैंड है। देखिए, इसकी बनावट भी बहुत ही अच्छी है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से दिखेगा।